अंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए, ढीला कुर्ता टोपी जूता पहन बहुत इतराए। अरे बंदर मामा आ गए, बोले सब हैप्पी बर्थडे, नाच गाना हंसी ठिठोली मस्ती छाई हर डे। रसगुल्लों पर नजर पड़ी तो मन उनका ललचाया, जल्दी जल्दी मुंह में डाला, सोचा खूब मजा आएगा। नरम नरम था गरम गरम था, जीभ उनकी जल गई। अरे बाप रे इल्ला उठे, वो हालत उनकी बदल गई। रोते रोते घर को लौटे मामा बड़े पछताए, टोपी जूता सब फेंक दिए, आंसू उनके आए। सीख मिली मामा को आखिर जल्दी में न खाना, गरम चीज को ठंडा करके फिर आराम से खाना।